ये दोस्तों हमने आग लगाई है, आप देख रहे हैं। ये है टीम हमदान, अहमद, वो रहे बाबा और ये रहे मुर्गे हमारे। आपको देसियों का शौक दिखाते हैं। ये रहे देसी, ये रहे सील ओके। और इधर हमने छोटे मुर्गे गंजे हैं ये। और ये इधर देख मुर्गी और उसके बच्चे हैं, ये देख रहे हैं आप। ठीक है जी साइड पे। और इधर हमने एक मुर्गी काढ़े बिठाई हुई है, वो यहाँ है, आपको नजर आ रही है। और आपको दिखाते हैं, अंदर अंधेरा भी है, अंधेरा है और वो बैठी हुई मुर्गी ओके। और बस।